गाइस चल दिए घर से, निकल चुके हैं और दिखाते हैं आपको। चल दिए हम। ये हमारी गाड़ी खड़ी है, ये हमारी गाड़ी खड़ी है, राम भरोसे खड़ी रहती है बाहर। बोलो सियावर रामचंद्र की जय, जय शेरावाली माता की जय। और तेल लेना, सरसों का तेल तो यहाँ मिल से ही ले जाते हैं गाइस, मिल से ले लेते हैं अपने, 1 महीना चल जाता है वो। ये मिल है गाइस, गैस पिसवा लिया आटा और तेल ले लिया है, ये रहे। ये मनसा चौक है, मिलकपुर मंदिर का रास्ता है, ये मिलकपुर मंदिर का रास्ता है। गाइस मेरे दोनों टायर चेंज होके आ गए हैं और रिप्लेस होके आए हैं गाइस। देखो दोनों टायर आ गए हैं मेरे, रिप्लेसमेंट में आ गए हैं, वारंटी में। धन्यवाद गाइस दोनों। और 3200 रुपये लगे हैं मेरे। वैसे नए टायर आते हैं 4000 रुपये का एक, 3200 रुपये लगेगा।